everyone. Welcome to the very session. This is your English educator, Nidhi Arora, and I hope you all are doing fit and fine. Now, today's topic is going to be all about a cat, that too a wild one and an interesting one. A mystique one, you can call it. So this cat, as you know, this picture portrays itself is a form of a cat, but in multiple forms it exists. Okay, so basically this cat is having an existential crisis, and so to speak, and that is why she or she has been called a mystery cat. Okay, a mystique one. So basically today's theme of your poem is entitled as Macavity the Mystery Cat. That means this cat is profoundly renowned as Macavity, and it is so mischievous, it is so mysterious, full of, you know, mysteries, that it is widely known as the mystery cat. Now, mind that the topic is all about your imaginary ideas and fantasies that you may have, you know, while watching Star Wars or Marvel DC comics or any thriller, you know, sci-fi related dramas that you will be encountering in this very session. So I request all of you to put on your headphones, put on your, you know, plug in your earphones and just join me in on this session. Make sure to like and share this very session just so more people could join in, and we could both easily simplify and decipher as to what this cat is all about. Okay, now before proceeding further, I would love for all of you to just know and get well acquainted with the fact that in case if you're already planning on to go for a purchase on Unacademy, that means if you're already planning on to buy something, to buy a pack in accordance to your, with reference to your academic standards, then do not forget to apply this single code. Okay, so the code reads Bachcha Nidhi 01, NIDHI 01. Through this code you can avail anything and everything at flat 10% off, and you can easily ace your school exams with Unacademy. Yes, that's right. Now, before proceeding further, some of you already know, but while most of you, and like, or if I call it, if like many of you don't already know, then I must take this time out to introduce myself to you. So here is what my introduction looks like, Bachcha. As I've already told you that my name is Nidhi Arora, and I'm your English educator only on Unacademy, India's largest learning platform. Now, apart from my name, I would also like to introduce you. I would also like to be the icebreaker in accordance to which I would tell you, I would tell the insights of my educational backgrounds and my, you know, past experiences. So, I have been in education space for quite a good while now, and in my 3 years of experience, I have successfully mentored and taught 5,000 plus students. And so the students were basically belonging from the strata of society, which is profoundly known as, like, which is profoundly resided or based out of tier 2 and tier 3 cities. Now the students, now the learners were basically widely belonging from NDA and SSC backgrounds. Not only that, I have also tried my hands on CBSE and state board aspirants as well. Now, speaking of my own self, I am an Inspire scholar, a NET LS qualified, and I have written GMAT as well. Now, talking of my educational background, so I have completed my graduation in chemistry from Hans Raj College, Delhi University, and I've also pursued my master's in chemistry from Jamia Hamdard. Okay, so that's pretty much about myself. In case if you delve, if you happen to delve into my backgrounds and, you know, my profession and more insights, then you have got to stick by the session. Okay, you've got to do that for your educator. Now, another thing that I'd like to delve into is one-stop solution. What is this one-stop solution now? It indeed is a one-stop solution, Bachcha. The course which I am going to introduce you towards, okay? Towards the end of session, I will be telling you about the course details. But for now, for the most part of it, all you need to do is just understand the essence of this one-stop solution for examination part. Now, on this Unacademy Class Apart channel, we will be prepping largely for our half-yearly examinations, for our final examinations, for our board examinations, be it CBSE or state board.
So for that matter, we really need to have a hang, we really need to get the hang of what these things are, what these courses are all about, what these chapters say to us. So we do not necessarily sometimes need to brush up on topics and waste our time on several lectures, while we are doing this one night fight, so to say. So in accordance to that, while your exams are around the corner and over your head, all you need to do is just understand the one-shot revision of all the chapters that we will be discussing only on Class Apart channel. So this ought to be your go-to key in accordance to your better understanding of the very topic that we are going to be discussing. तो यहाँ पे बच्चा हम लोग क्या करते हैं, मैथ्स, इंग्लिश, साइंस से लेके सोशल स्टडीज़ का पूरा आपका टाइम टेबल, एवरीथिंग हैज़ बीन सॉर्टेड आउट फॉर यू. जस्ट गो थ्रू दीज क्लासेस, जस्ट गो थ्रू दीज सेशंस एंड अंडरस्टैंड द आइडिया, अंडरस्टैंड द POV, अंडरस्टैंड द लॉजिक. ओके, in this channel, on this channel and in this one short revision course, you will be provided with best educators, and of course I like to sing my own praises, that's why I did it, I had to say that. Now for CBSE part, we will be studying from class 6 to 10th each and every topic thoroughly. Okay, so you do not have to worry even for a minute second or a nanosecond of time. You do not have to waste. You will be provided with updated CBSE curriculum, so that way also we are killing many birds with a single stone. Okay, that way one shot revision bhi you are given here. Uske baad aapka fixed schedule hai, aapko jo hai abhi teachers ka, jo ki aapke educators hai, unka na time table nahi dekhna rahega, that at what time she'll be coming. You already know that this class, English class by Nidhi ma'am, is supposedly happen at sharp 3:30 p.m. So you've got we love to have your presence and we expect you to be there. Okay, that's what it is meant to be. Now after this fixed schedule, you should also be well versed of the fact that you will be provided with curated content. So that way you do not have to waste much of your time. You can spare plenty of your time on other things after getting done and dusted with this one shot revision, these chapters. So make sure you like and share with your students and your fellow mates as well, just so agar unko bhi aisa lagta hai na tension ki ma'am itne sare ek hi chapter ko agar hum 6-6 lectures mein padh rahe hain versus hamara ek hi chapter jo hai ek lecture mein finish ho raha hai, what's better? बताओ जी क्या बेटर है. बहुत अच्छे से साफ समझ में आ रहा है हमें, ये आपके लिए बहुत थरली और बहुत ही ज़्यादा सॉट आफ्टर एंड थॉट थरली थॉट आफ्टर ये प्रोसीजर जो है पूरा बनाया गया, ये जो क्लासेस हैं आपके लोगों के लिए डिज़ाइन की गई हैं. सो विदाउट फर्दर अडू, लेट जस्ट बिगिन द शो, because towards the end of the topic I will be walking you through around some of the latest and interesting features on Unacademy as well. Okay, so as we already discussed, I already envisaged you about what the topic basically says, hai na, maine aapko bataya na ki ye jo hamara topic hai it is purely based out of a mischievous and a mystique cat. Now I just want to ask all of you that have you ever had a cat once? Have you ever petted a cat for that matter? Have you done that? Just write to me down in the comment section just so I could engage with you. Okay? Chalo ji. So meanwhile, I will be introducing you to the poet of the poem. Very poem. Okay? To jo hamare aaj ke poet sahab hai na, unka naam hai bacha Thomas Stearns Eliot. Theek hai? अब ये जो हमारे थॉमस स्टर्न्स एलियट साहब हैं, इनके बारे में हमें पहले तो वन मार्क का क्वेश्चन पता होना चाहिए, दैट हु इज द पोएट ऑफ द पोम मैकैविटी द मिस्ट्री कैट, एंड देन यू विल बी सॉर्टेड, यू आर गुड टू गो बेसिकली. अब जल्दी से देख लो यार, ये जो थॉमस स्टर्न्स एलियट हैं, एलियट भी बोलते हैं कुछ लोग इन्हें, हम बोलते हैं एलियट, ठीक है. तो ये जो थॉमस स्टर्न्स एलियट हैं, बेसिकली ए और ई के बीच में वो जो बीच वाली एकदम मात्रा चल जाती है ना, एलियट, वो वाला इनकी प्रोनंसिएशन है. ओके, एज पर ऑक्सफोर्ड. तो हम यहाँ देख लेते हैं कि थॉमस स्टर्न्स एलियट क्या कहना चाह रहे हैं हमको अबाउट द पोएट में. ये जो है हमारे पोएट हैं, और वन मार्क का क्वेश्चन हमारा यहीं से हो जाता है, सॉर्टेड. पॉकेट में डाल लिया वन मार्कर को, ठीक है जी. आई एक्सपेक्ट यू टू बी
पुटिंग इट इनसाइड द पॉकेट. अब इसके बारे में हम जो है पूरी इनकी लाइफ स्टोरी क्यों पढ़ते हैं, व्हाट इज द नीड ऑफ इवन अंडरस्टैंडिंग अबाउट हिम, लर्निंग अबाउट हिम. सो द पॉइंट बीइंग इज ओनली टू मेक यू क्लियर, मेक यू फील यू नो कंफर्टेबल विद द टॉपिक, विद द पोम, एंड दैट इज व्हाई इट इज डिजाइंड इन सच अ मैनर. बाकी और कोई काम नहीं है इसका. एक्सक्यूज मी, यस आई वॉज अबाउट टू स्नीज बट एक्सक्यूज. Now, coming back to the topic, यहाँ पे बोला गया बेटा थॉमस टर्न्स एलियट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ना कुछ क्या होता है, सितंबर से लेके जनवरी तक इनकी बर्थ डेट और डेथ डेट लिखी हुई है, डेथ सन लिखा हुआ है सो टू स्पीक. तो यहाँ पे क्या बोलते हैं हम लोग, पहले तो इनके बारे में हम बताएंगे ये कौन कौन थे, क्या क्या करते थे, ठीक है, सो फार सो गुड. आफ्टर दैट हमें जो है इस पोम से रिलेटेड कुछ ऐसी बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, हमें पता चलेगा उनकी लाइफ स्टोरी के बारे में पढ़ के दैट वॉट ही माइट हैव बीन थिंकिंग एट दैट टाइम बैक इन द डे व्हाइल ही वाज राइटिंग दिस वेरी पोम. ये हमें थोड़ा सा आइडिया ज़रूर मिल जाता है. तो आपने क्या करना है बेटा, पहले तो इनकी बर्थ डेट ये देख लो, 26 सितंबर 1888 को ही वाज बॉर्न, और इनका जो लाइफ स्पैन था वो था, इट हैज़ अ स्ट्रेच ऑफ लाइक अप टू 4th जनवरी 1965 तक ही वाज अलाइव, बट टिल दिस डेट, आफ्टर दिस डेट ही वाज नो मोर. ठीक है भाई, अब ये कौन थे, क्या थे बाय प्रोफेशन, वाज ही एक्चुअली अ पोएट दैट वी आर टॉकिंग ऑफ, और यू नो ही मे बी डूइंग समथिंग एल्स साइडवेज, कुछ हो सकता है. देखो भाई, सो थॉमस टर्न्स एलियट वाज अ पोएट, ये कवि रहे हैं, एसेस्ट निबंधकार रहे हैं, पब्लिशर प्रकाशित करते थे किसी और के काव्यों को, किसी और के निबंध को, किसी और के स्टोरीज को सो टू स्पीक. उसके बाद प्ले राइट रहे हैं, नाटककार रहे हैं, लिटरेरी क्रिटिक एंड एडिटर रहे हैं, यानी कि उनको न्यूज़पेपर जो संपादक होते हैं एडिटर होते हैं, वैसे ही वो साहित्य के एडिटर रहे हैं और उनके क्रिटिक रहे हैं, यानी कि वो डिबेट्स में भी तर्क वितर्क करके लिखते थे, प्लस न्यूज़पेपर में भी हाईली उनका जो है फेस, उनके जो नाम है काफ़ी चर्चित थे. ही वॉज पॉपुलर, क्वाइट पॉपुलर. ओके ठीक है, यहाँ तक हमें समझ आ गया. अब क्या है बच्चा, considered one of the 20th century's major poets, हमने consider कर लिया 20वीं सदी के major poets, okay? बहुत ही महान महान poets को consider कर लो. This poem describes the story of a mystery cat, Macavity. तो हम 20th century की बात कर रहे हैं. कभी अगर आप देखो बॉलीवुड से भी कंपेयर करो तो आप ऐसे भी सोच सकते हो यार, कभी आपने देखा होगा डॉन बोलता है ना कि डॉन को पकड़ना मुश्किल है नहीं नामुमकिन है, डॉन के पीछे 11 मुल्कों की पुलिस पड़ी हुई है. ये रेफरेंस वैसे तो आगे ज़्यादा रिलेटेबल होता है, बट फॉर दैट मैटर फॉर द टाइम बीइंग यू कैन अंडरस्टैंड द एसेंस ऑफ आर पोएट एज वेल इन दिस मैनर. कैसे पढ़ सकते हो कि ये जो पोएट है ना, बेसिकली पोम जो है वो मिस्चीवियस है, मिस्चीवियस थोड़ी सी नटखट है, थोड़ी सी नादान है, साथ में मिस्टीक भी है, रहस्य है, मिस्ट्री है उसमें, और कैट का नाम है मैकैविटी. जैसे डॉन का नाम डॉन होता है वैसे इसका नाम मैकैविटी है. कभी किसी ने स्पाइडरमैन देखा हो, स्टार वॉर्स देखा हो, मार्वल डीसी की कॉमिक्स पढ़ी हो, उन्हें पता होगा यार सॉरी कि यहाँ पे जो है जो हमारे एक मिस्चीवियस और एक मिस्टिक विलन होता है उसका क्या काम होता है. ओके वो कैसे कैसे प्लानिंग करता है, कैसे कैसे, आपने धूम टू तो देखी होगी यार, फॉरगेट एवरीथिंग जस्ट थिंक ऑफ इट एज अ सुपरस्टार विलन लाइक ऋतिक रोशन, मच लाइक ऋतिक रोशन, हु वुड लीव नो ट्रेसेस आफ्टर हिमसेल्फ आफ्टर ही इज डन, you know he is done with his bad work after he is done with his bad deed. okay wo pickpocketing wale kaam nahi karte, wo bahut high level ke jo hai chori karte hain. so after they are done with their thievery thing they just get vanished, we cannot find them anywhere only. so the police no matter how much the team is planning on to you know to run after him or to catch him or them for that matter, but it doesn't matter, mystery cat cannot be found anywhere. okay so that is the main purpose of this story. आपको बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है. सो आई वुड लव फॉर यू टू पे अटेंशन ऑल द मोर, एंड दैट इज़ वाई आई हैव एडवाइज्ड यू टू प्लग इन योर ईयरफोन्स. ओके चलो जी, तो मिस्ट्री का मुझे आपको हाँ मतलब बताने का था यहाँ पे. मिस्ट्री क्या होता है भैया, रहस्य. ओके जस्ट नोट इट डाउन,
and then we proceed. Cool, sorted, done, done, added, done. चलो जी चलते हैं आगे. On that note, यार poet की एक बार शक्ल तो देख लो ताकि हमें अच्छे से इनकी pictorial representation याद हो जाए. What was the name of the poet again? जल्दी से मुझे बताओ. जल्दी जल्दी जल्दी. So the poet's name is Thomas. Yes, Thomas. Stearns. Yes, Stearns. Eliot. ठीक है. That was his name. One marker में यही आता है. इससे आगे कुछ नहीं पूछा जाएगा. बाकी उसके आगे हमारी sensitivity है towards poet and the poem that we are going to be talking about or that we are going to be diving into. Okay? चलो. अब आपके पास क्वेश्चन आएगा बड़ा ही तड़कता भड़कता सा. देखो ध्यान से भाई. स्पाइस्ड अप क्वेश्चन है. डू यू हैव अ पेट कैट? यस आई डू. स्पीक फॉर योर सेल्फ. डू यू हैव अ पेट कैट? आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट यू नो स्ट्रे कैट्स. आई एम ओनली टॉकिंग अबाउट योर पेट. योर वन एंड ओनली योर सोल मेड पेट कैट. जल्दी से बताओ. हैव यू एवर नोटिस्ड एनीथिंग मिस्टीरियस अबाउट इट? आपको कभी लगा है कि दे आर मिस्टीरियस? दे सीम समथिंग इज हिडन बिहाइंड देम, बिहाइंड यू नो विद इन देम. आपको लगता है कभी ऐसा बिहाइंड यू नो बिहाइंड दोज क्रूअल शार्प आईज, बिहाइंड दोज ब्यूटिफुल आईज देर इज समथिंग हिडन? लगता है आपको कुछ प्रिटेंस लगता है क्या आपको उनकी शक्ल देख के? सोचो ध्यान से सोचो एंड देन लेट मी नो. इट इज़ नॉट ईजी टू से वेदर एवरी कैट इज अ मिस्ट्री. हाँ हम ये तो जनरलाइज नहीं कर सकते. नाउ माइंड दैट तभी हमने कैट को नाम दे दिया. हमने हर कैट को बोला जनरलाइज करके. सारी ऐसी होती है मिस्टीरियस, सारी मिस्टीरियस होती है. नो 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 ना मुन्ना ना. वे आर नॉट टॉकिंग अबाउट लाइक एनी रैंडम कैट. नो नो नो. ये स्ट्रीट पे घूमने वाली कैट्स को हम मिस्ट्री नहीं बोल रहे हैं. कुछ पर्टिकुलर ही होती हैं. तो अगर आपके पास वो पर्टिकुलर कैट मिस्टीरियस है जो आपने पाली हुई है देन प्लीज़ डू लेट अस नो. वी वुड एंड स्पेशली आई वुड लव टू हियर मोर फ्रॉम यू. ओके बट मकैविटी इज़ वन फॉर श्योर. मकैविटी तो ज़रूर है, पक्का ही पक्का है. अभी आप पढ़ोगे ना उसकी स्टोरी, यू विल बी अस्टाउंडेड, यू विल बी बिविल्डर्ड आफ्टर वॉचिंग हर. ओके वॉचिंग हर ग्रूव बेसिकली. बहुत ही सास शो कर रही है वो अपना, या कर रहा है, कुछ भी हो सकता है यार. बिल्ला भी हो सकता है, बिल्ली भी हो सकती है. वॉट इज इट दैट मेक्स हिम अ परफेक्ट मिस्ट्री कैट? क्या है उसमें जो एक उसको परफेक्ट मिस्ट्री कैट बनाता है? बेसिकली ये बताना है आपको. रीड द पोम एंड फाइंड आउट. पोम को पढ़ेंगे. लेट जस्ट रीड, लेट जस्ट डाइव इनटू द पोम एंड फाइंड आउट. देखो भैया हाउ ब्यूटिफुल डज दिस कैट लुक यार. ओ माई गॉड. आई पर्सनली I am a cat lover. Okay, I love cats to the core and I am just in awe of her or him after seeing this beautiful picture. So while I designed it for you, I was shook. I still am. Chalo, theek hai. Moving on. थोड़ी सी कैट्स की बात कर लेते हैं. डू यू हैव अ पेट? पहले तो ये बता दो मुझे जल्दी से. देन आई मीन वाइल आई वुड लाइक टू शेयर माई स्टोरी. येस आई डिड हैव अ कैट. आई डोंट हैव इट एट द मोमेंट, नॉट राइट नाउ, बट येस आई डिड हैव अ कैट. एक्चुअली टू कैट्स वी हैड बैक इन द डे इन कॉलेज. येस बट दे वर सो क्यूट. वेन आई फाउंड हर, वेन आई गॉट देम, I was so excited then that I video called all of my friends just to show them, just to showcase their beauties. How cuties and beauties were they? Okay, how beautify. Like, I wanted everybody to look at the beautification. But unfortunately, some bad deed, you know, came, wished upon them that they died. But both of them actually, they had this high fever. This fever got spiked up and then eventually they died. But anywho, the time we have, yani ki, that means me and my friend, my roommate, so to speak, we had with them were so cute, were very much, you know, the time, we had the time of our lives with them and we really do cherish them. And what are the things, now coming back to the point, that what are the things that I noticed in them? First things first, they are very sharp-minded. They are very much, you know, aware and alert. That means they have a mind of their own. Okay, that's what I would like to, that's how I would like to define them, redefine them. So most people here have this misconception. I don't know if whether or not it is like it is a misconception, but you have this thinking, people have this thinking. I'm not generalizing again.
people have this thinking that they're very selfish, they're very cunning, they're very cruel and all, but I, so the ones who are not cat lovers do say that, but I am in opposition to that, because I think that they, people find them difficult to work with, difficult to, you know, take on with, because they are very sharp-minded, they're very, you know, mentally alert all the time, and they have a mind of their own. Now, people do find them cunning and clever because of the is because that they do not reciprocate their love as much as dogs do. Dogs are so cute. Dogs are even cute. I am not, you know, being partial. I am an animal lover. So, having said that, I would not want to discriminate because I have never petted a dog. Okay, for that matter. Yes, I did it for a while. I am a pet sitter for like on occasional purposes, but not on a daily purpose. No, I'm not a pet spree basically. Not on a pet spree, like per se. Chalo. Anyway, to jab log bolte hai na aise ki yaar, no, we wouldn't ever love cats because we are dog lovers or we are some other animal lovers, because and also because cats are, you know, very cunning and all. I choose to define them as self-dependent being, because they are not dependent on us on any mean, on in any aspects. If they want to litter, they have this thing. They are very smart enough. They're super smart enough. They exactly know where to poop, basically, where to, you know, throw their wastes out, when to eat. And also, the most beautiful thing which I noticed in the cats that I have petted was ki jabhi bhi na they fell sick. Back in the day, they have fallen sick quite a few times, but when they did this one time, to kya hua tha? Their fever got spiked up. So I'm talking about one cats. Ek to they were really helping out each other. They were really helping each other combat the situation. That's the most beautiful thing that I'd ever seen. Okay, they were really cheering up each other, making up for each other. And so one of the cats wanted to, you know, puke basically, but they cannot puke it on bed, puke their, you know, out their waste out on bed, and their efficiency, their energies got down to the level that they cannot even move. But somehow they managed, somehow she managed to get off the bed. She sat down basically, and then she went to her place wherein she would puke. Then that's where she did. And I was like, I was dewy-eyed seeing that very thing, that how can an animal be so smart than us, okay? So remember the last time when you guys puked, and where did you puke? Just let me know, okay? Chalo. Moving on to the topic, bahut zyada sentimental baatein ho gaye about cat. Let me just dive down to our very session. Kuch interesting baatein karni to banti hai yaar. Hum waise bhi zyada chatting to kar nahi rahe hai na. Chalo, ab baat kar lete hain Macavity the mystery cat ki. Are we good? Are we done? Are we clear? Are we sorted? Okay, yes, we are. Chalo ji, baatein kar lein ek bar. Wait a minute. Yes, we are back. Macavity the mystery cat में आपको मैं बताऊंगी अभी first paragraph. ये जो story, ये जो poem है ना, ये divided है कुछ 4-5 paragraphs में. हम paragraph wise paragraph जो है अपने basics को clear करते जाएंगे, अपने concepts को समझते जाएंगे. तो कोई बहुत rocket science नहीं है, बहुत ही आराम से आप पढ़ सकते हो, okay? देख लो फिर इसी बात पे. यहाँ पे in this paragraph you will be having a bizarre entry of, you know, a villain, any villain that you may come across or you may encounter in movies. जैसे आप देखते हो ना कि सल्लू भाई की एंट्री कैसे होती है, या फिर किसी विलन की जिसको एक्टर के रूप में दिखाया गया. सिंह इज किंग में जो है सोनू सूद की एंट्री कैसे होती है, ठीक है, ऐसे ही धूम टू में ऋतिक रोशन की एंट्री कैसे होती है, वैसे ही डॉन टू में शाहरुख की एंट्री कैसे होती है. तो वैसे ही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि Macavity की एंट्री कैसे होती है. ओके, सो जस्ट हियर मी आउट वेरी केयरफुली. यहाँ पे बोला गया बच्चा Macavity इज अ मिस्ट्री कैट. Macavity तो बहुत रहस्यमय कैट है.
ही इज कॉल्ड हिडन पॉ, उसको जो है छुपी रुस्तम भी कहा जाता है, छुपी हुई पॉ, यानी कि उसका जो पंजा है ना कहीं उसके ट्रेसेस नहीं मिलते. सो शी और शी हूसोएवर इट बी, इट लीव्स नो स्टोन अनटर्नड, कोई वो पत्थर नहीं छोड़ते, कोई सुराग नहीं छोड़ती है बिल्कुल, टू लीव इट्स ट्रेसेस, बिल्कुल उसका कुछ नहीं मिलेगा आपको, हिडन पॉ छुपा हुआ पंजा है उसका. फॉर ही इज द मास्टर क्रिमिनल हु कैन डिफाई द लॉ, वो एक मास्टर क्रिमिनल है भैया, मास्टर क्रिमिनल मतलब डॉन को पकड़ना मुश्किल है नहीं, नामुमकिन है, 11 मुल्कों की पुलिस पड़ी हुई है इसके पीछे, ठीक है. मास्टर क्रिमिनल कौन होता है, बहुत ही बड़ा वाला क्रिमिनल जो डिफाई कर देता है लॉ को, डिफाई क्या कर देता है, डिफाई मतलब मात दे देता है, जो फॉलो नहीं करता, ओके, डिफाई यानी कि मात दे देना, इन ऑपोजिशन टू जो, हाँ, अ पर्सन हु डजंट अबाइड टू द लॉ, द नॉर्म्स एंड लॉज, ओके, लॉ ब्रेकर बोल सकते हो आप उसको सिंपलिस्टिक मैनर में. यार एक तो ना मुझे ना अपना पेन बहुत ही मुश्किल से दिखता है, नेक्स्ट क्लास में आई विल पक्का पक्का से यूज माय स्पेक्टेकल्स. सो मीनवाइल लेट्स जस्ट एडजस्ट, हाँ अब वो है लॉ ब्रेकर है, ओके डन है, आगे देख लो भैया. मैकैविटी जो है एक मिस्ट्री कैट है, उसको हिडन पॉ बोला जाता है, वो एक मास्टर क्रिमिनल है और वो लॉ को भी ब्रेक करता है, ही बोल रहा है ना तो लड़का होगा भैया पक्का, मेल है, बिल्ला है फिर ये तो. ही इज द बैफलमेंट ऑफ स्कॉटलैंड यार्ड, यानी कि बैफल्ड है, बैफल्ड मतलब परेशान है, पूरी स्कॉटलैंड की जो आर्म्ड फोर्सेज है वो पीछे पड़ी हुई है उसके, पुलिस, द फ्लाइंग स्क्वाड्स डेस्पेयर, फ्लाइंग स्क्वाड्स को भी उसने परेशान कर रखा है, ठीक है, डेस्पेयर यानी कि दुखी है. तो यहाँ पे जो बैफलमेंट और डेस्पेयर है दोनों परेशान, मैं परेशान परेशान, ओके आई जस्ट फेल लाइक सिंगिंग, हैंस दिस बेसुरापन, बैफलमेंट एंड डेस्पेयर दोनों जो है दुख के लिए आ जाता है. ओके सेड है ये तो, यहाँ पे हीर सैड नहीं है बेटा, लुक एट द कॉन्सेप्ट, यहाँ पे जो सैड हैं वो हैं बहुत सारे लोग, देखो बाफलमेंट है, देन कम्स डिफाई, फिर आ जाता है स्कॉटलैंड यार्ड, स्कॉटलैंड की पुलिस है ये, और फ्लाइंग स्क्वाड, फ्लाइंग स्क्वाड क्या होता है, ऐसा स्क्वाड, ऐसे डिटेक्टिव्स, ऐसे जासूस जो पलक झपकते एक सेकेंड में एक जगह से दूसरी जगह पहुँच जाते हैं, इन ऑर्डर टू सर्च फॉर अ मीनिंग, इन ऑर्डर टू सर्च फॉर क्राइम सीन क्राइम स्पॉट की तलाश में, ओके. सो हियर स्कॉटलैंड यार्ड इज पुलिस टीम, ठीक है. पुलिस टीम पीछे पड़ जाती है, फ्लाइंग स्क्वाड डेस्पेयर दुखी है जी. फ्लाइंग स्क्वाड क्या है, स्क्वाड क्या है, लोगों का झुंड जो उड़कर चला जाता है, ठीक है. स्क्वाड होता है ग्रुप ऑफ पीपल बेसिकली. For when they reach the scene of crime, Macavity is not there. अगर वो crime scene पर पहुंच भी जाए ना, चाहे Scotland Yard पहुंच जाए, चाहे flying squad पहुंच जाए, जब भी वो crime scene पर पहुंचते हैं ना, Macavity वहां होता ही नहीं. अरे ये क्या जादू हो जाता है, इस मैजिक कुछ तो होता है यार. जैसे आपने देखा है धूम टू में, जब वो बेसमेंट से निकल कर आता है ना, जस्ट रिमेंबर दैट सीन, आई यूज टू गेट यू नो, ठीक है, मेरे को बहुत अच्छा लगता था, आई यूज टू फैंटेसाइज दैट सीन कि वाओ यार, मतलब क्या मस्त थ्रिलर है तो, ठीक है, आई एम अ थ्रिलर पर्सन, दैट्स व्हाट आई लाइक टू बिलीव. सो तो उसमें क्या है, जैसे धूम टू में वो बेसमेंट से निकल कर आता है, बट ही वेयर्स अ डिसगाइज, बेसिकली ही इज इन अ डिसगाइज नाउ, बिहाइंड एंड इनसाइड दैट डिसगाइज हु नोज व्हाट, है ना. सो व्हेन अ रैग पिकर कम्स इन, बट अ पुलिस मैन comes in, he becomes a rag picker, and when the police comes in and takes his opinion, inquires him, then he just acts like he is a normal person, and then he just escapes through basement again, through the tunnel basically, and he does it, and how, I mean, I am just so shook, I get shocked every time I remember that scene, okay, every time I memorize that scene.
आई एम श्योर यू डू टू. तो यहाँ पे क्या बोला है देखो, एक ना इसकी एक पेट लाइन है इस गाने की, ये गाने की तरह है ये सॉन्ग पूरा. सो मैकेविटी इज नॉट देयर, कहीं पे भी आप उसे देख लो मैकेविटी है ही नहीं. ठीक है, तो यहाँ पे अब ध्यान से देखना, अभी अभी देखना है आपको. मैकेविटी जो है एक मिस्ट्री कैट है, वो एक हिडन पंजे की तरह है, छुपे हुए पंजे की तरह. पॉ क्या होता है? पंजा. ओके, मास्टर क्रिमिनल है जो कि लॉ ब्रेकर है, सारे उसूलों को तोड़ा हुआ है उसने. तभी तो पुलिस उसके पीछे है, स्कॉटलैंड की पुलिस टीम एकदम शॉक्ड है, पीछे पड़ी हुई है 11 मुल्कों की पुलिस की तरह. और फ्लाइंग स्क्वाड सारे परेशान हैं कि एक जगह से दूसरी जगह पहुंचे. जब भी वो क्राइम सीन पे पहुंचते हैं मैकेविटी होता ही नहीं है. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने वर्ड मीनिंग्स जैसे ऑलरेडी दिए हुए थे, ध्यान से देखते रहेंगे अब बच्चा हम. ये रहा डिफाई, देखो जो डिसओबे करता है या फिर रिजिस्ट करता है ओपनली लॉ करना है. मैं नहीं मानूंगा चाहे कुछ भी करना पड़े, नो मैटर व्हाट. स्कॉटलैंड यार्ड होता है द हेडक्वार्टर्स ऑफ द लंडन पुलिस फोर्स. ठीक है, लंडन पुलिस फोर्स का जो हेडक्वार्टर है वो है स्कॉटलैंड यार्ड. फ्लाइंग स्क्वाड है अ ग्रुप ऑफ पुलिस और सोल्जर्स रेडी टू मूव इन टू एक्शन क्विकली. ओके क्विकली, ये थोड़ा सा कट कर देते हैं, थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, बट वील कैच अप विद इट. यस, इसको कट कर दो और ये अलग अलग आएगा. मूव इन टू, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, एक्सक्यूज मी फॉर दिस ब्लंडर. मूव प्लस इन टू, ये मतलब अलग अलग है. ठीक है, समझ गए. यू नो हाउ टू ब्रेक अप दिस वर्ड, ब्रेक दिस वर्ड अप. ठीक है, यहाँ पे दरार डाल दी हमने उनकी. चलो जी, वर्ड मीनिंग्स हो गए हैं कि यहाँ पे हमें पता चला भैया स्कॉटलैंड यार्ड तो बस अपने निशाना लगाने के लिए पीछे पड़ी हुई है. ठीक है, स्कॉटलैंड यार्ड जो हेडक्वार्टर है लंडन पुलिस ऑफिसर्स का, वो पीछे पड़ी हुई है. और जो फ्लाइंग स्क्वाड है जो भाग भाग कर आ जाते हैं, दे आर इन डेस्पेयर. क्या बोल रही है पब्लिक, समझ आया? ठीक है, आई थिंक फर्स्ट पैराग्राफ इज डन, बट ये मैं क्या करूँ, हटा देते हैं क्योंकि आप वर्ड मीनिंग तो बता दिए ना, इसलिए. चलो अब क्या करते हैं, इसकी राइमिंग स्कीम निकालते हैं फटाक से. निकालोगे? राइमिंग स्कीम क्या होती है भैया? जो लास्ट के वर्ड्स होते हैं, ठीक है, पॉ मतलब पंजा, ये तो चलो समझ ही लो. पॉ क्या होता है? ओ, ओ वाली आवाज़ आ रही है इसमें. ठीक है, ए राइमिंग स्कीम, राइमिंग इस स्कीम को ए बोल देते हैं. लॉ, ये भी ए हो गया, पॉ और लॉ एक हो गए. फिर आ गया फ्लाइंग स्क्वाज, डेस्पेयर. डेस्पेयर क्या होता है? दुख. पैर भी हो गया, ये दूसरा इससे मैच नहीं कर रहा है. ठीक है, फिर आ जाएगा मैकेविटी इज नॉट देयर, ये भी मैच कर रहा है. सो द राइमिंग स्कीम ऑफ फर्स्ट पैराग्राफ वुड बी ए ए बी बी, इजंट इट? बताओ क्लियर है? अगर राइमिंग स्कीम पूछे तो एक नंबर हमारा वैसे ही क्लियर हो गया. ऐसे ही हर पैराग्राफ की राइमिंग स्कीम पढ़ते हुए चलेंगे अपन. ओके, कौन है यहाँ पे, ये बताओ जी, फ्लाइंग स्क्वाड है या फिर स्कॉटलैंड यार्ड है? कोई भी हो सकता है भाई, भागे भागे जा रहे हैं, कोई डिटेक्टिव हो सकता है, यूनिफॉर्म पहनी हुई है इनने. ठीक है, चलो लेट्स जस्ट प्रोसीड. आगे देखें सेकंड पैराग्राफ में. आर यू गाइज रेडी टू कैच अप और नॉट? बताओ बताओ बताओ, कर ही लेते हैं. चलो अब बात करते हैं अपन मैकेविटी द मिस्ट्री कैट के ही बारे में. मैकेविटी मैकेविटी, देयर इज नो वन लाइक मैकेविटी, यानी कि ओ मैकेविटी तुम्हारी तरह कोई भी नहीं है. और He has broken every human law. उसने हर एक human law को तोड़ा है. He breaks the law of gravity. उसने gravity को भी मात दे दिया, यानी कि गुरुत्वाकर्षण को भी मात दे दिया उसने. How can this be humanly possible? Because हमें बताया था भैया, जो हमारे Albert Einstein थे, उन्होंने apple गिरा के बताया था हर चीज़ नीचे आगे गिरती है, नीचे magnet है, magnetic field है. So how can he even, you know, defy the law of gravity? He cannot. Practically it is impossible. But how did he do that? That's all what matters, okay? So his powers of levitation, levitation song याद आता है इससे? I'm levitating, ठीक है? So जो उसकी powers थी levitation की, who would make a fakir stare? Fakir कौन होता है? कोई भी धर्मगुरु who's been, you know, spreading their ideas and their opinions across the other parties. तो यहाँ पे क्या बोला है, वो फकीर को एकदम शॉकिंग खबर दे रहे हैं. सो इवन द फकीर इज बेविल्डर्ड बाय द नोशन ऑफ दिस मैकेविटी कैट. ओके, ही इज नॉट एबल टू सिंक इन विद द फैक्ट दैट हाउ कैन एनीवन जस्ट डिफाई द लॉ ऑफ ग्रेविटी. नो, इट्स नॉट पॉसिबल प्रैक्टिकली.
एंड व्हेन यू रीच द क्राइम सीन, जब भी आप क्राइम सीन पे पहुंच जाओ ना, मैकैविटी इज नॉट देयर. अरे अरे, मैकैविटी भाग गया. क्या क्या करा है उसने इस पैराग्राफ में, ध्यान से देखना. लेविटेशन क्या होता है बेटा? फ्लोटिंग इन एयर विदाउट सपोर्ट, यानी कि हवा में तैरना. हो सकता है क्या इससे मतलब आपने कभी सुना है? भाई मैंने नहीं सुना किसी को. धूम मचा ले, नहीं चल रहा है हमें. मतलब कि क्या उसके पैर में फ्यूल लगे हुए हैं कि भैया वो एयरप्लेन और हवाई जहाज या रॉकेट शिप पे चला गया क्या? क्या उसका जो लाइफ है वो रॉकेट शिप बन गई है एकदम? फ्यूल हो गई है उसकी एनर्जी? ऐसे कैसे हो सकता है भाई? हमारे अंदर कोई जो ईंधन है, हमारे अंदर कोल, फ्यूल, कोई भी नेचुरल गैस वो नहीं डली हुई है, ठीक है? कंप्रेस नेचुरल गैस नहीं है, एलएनजी नहीं है, पेट्रोल नहीं है, डीजल नहीं है, कैसे मतलब वो कह सकता है? तो भैया यहाँ पे देखो क्या क्या बोल रहे हैं. सो ह्योर इन दिस पैराग्राफ वॉट वी नोटिस्ड इज मैकैविटी, मैकैविटी चिल्ला रहे भाई कैसे से हो तुम मैकैविटी. उसको कितने मिस्टीक तरीके से डिफाइन करा है. देखो, देर इज नो वन लाइक मैकैविटी, मैकैविटी की तरह कोई नहीं है. क्या वो कोई स्पाइडरमैन है क्या जो वॉल से ऐसे ऐसे कूद के अपने फीट पे चला गया? क्या उसके फीट में जो क्या गम बूट्स लगे हैं जो उड़ के चला जाता है? कुछ तो ट्रिक है ना इसकी, सोचना जरा कि क्या क्या. एंड जस्ट लेट मी नो कि जितने भी आपने थ्रिलर जॉनराज देखे हैं मूवीज में या कोई भी वेब सीरीज में फॉर दैट मैटर, उसमें आपने किस किस स्टाइल से देखा है. सो द टेल मी द प्रोसेस एज टू हाउ अ थीफ एस्केप्स. ये मुझे जानना है बहुत ज़्यादा. तो यहाँ पे बोला मैकैविटी, मैकैविटी तुम्हारी इसकी तरह तो कोई भी नहीं है. मैकैविटी की तरह ही इज ब्रोकन, उसने हर एक जुर्म, वो जुर्मी है, हर एक कानून को तोड़ा है. उसने ग्रेविटी को भी पछाड़ा है. ब्रोकन, ही इज ब्रोकन द लॉ ऑफ ग्रेविटी. डूड कैसे हो सकता है? हिज पावर्स ऑफ लेविटेशन वुड मेक अ फकीर स्टेयर. उसकी जो हवा में तैरने वाली शक्ति है ना, वो किसी फकीर को भी एकदम चौकन्ना कर दे, आश्चर्यचकित कर दे. ओके, एंड When you reach the screen, crime scene of crime, जब भी आप क्राइम सीन पे पहुंचोगे तो मैकैविटी तो वहां है ही नहीं. देखो जी, ग्रेविटी पता है क्या होता है? हिंदी में बताऊं क्या बोल रही है पब्लिक? अभी यार आप लोग 8th में हो ना, इसलिए मैं बता रही हूँ. गुरुत्वाकर्षण, ये होता है ग्रेविटी. पता है क्या होता है ये लॉ ऑफ ग्रेविटी? न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटी. क्या थी वो? न्यूटन ने गिराया था ना यार, वो जो एप्पल गिराया था. माय बैड इफ आई सेड अल्बर्ट आइंस्टाइन. क्या हुआ था भाई? ऊपर से एप्पल गिर रहा है, ठीक है? क्या हो रहा है? एप्पल गिर रहा है नीचे, कोई भी चीज़, तो उनको पहले ही पता चल गया ये नीचे क्यों गिर रहा है भाई, कौन सा फोर्स है. बहुत सारी डिस्कशन करी. और हम नीचे क्यों हैं? हम उड़ क्यों नहीं पा रहे हैं बर्ड्स की तरह? व्हाई डोंट वी हैव हॉलो बोन्स इन अस? व्हाई इज दैट? सारे एनिमल्स है वो क्यों नहीं उड़ पा रहे हैं? देयर इज समथिंग, देयर इज अ फोर्स दैट्स एक्टिंग अपॉन अस towards the ground which keeps us grounded basically. okay, तो वो जो सिंगल इतना भारी मैग्नेटिक फोर्स है ना, उसके बारे में इन्होंने चर्चा जब करी तो वो उसी को हम ग्रेविटी बोलते हैं बच्चा. उसकी जो लेविटेशन की पावर्स हैं, यानी कि फ्लोट करने की विदाउट एयर, विदाउट एनी सपोर्ट, वो किसी फकीर को स्टेयर करा दे. मुझको भी तो लिफ्ट करा दे, ऐसे बोल दे. फकीर बोल देते हैं भैया कि यार मुझे भी लिफ्ट करा दो. तुम कैसे? शक्तियाँ तो हमारे पास होनी चाहिए, तुम्हारे पास कैसे है? तो फकीर जो है जेलस हो रहे हैं उनसे, कह सकते हैं हम ये. फकीर जो है यस, फकीर यहाँ पे संत हैं बेटा, वो स्टेयर कर रहे हैं. स्टेयर मतलब घूरे जा रहे हैं, घूरे जा रहे हैं, घूरे जा रहे हैं, ठीक है? और जब भी हम क्राइम सीन पे पहुंचते थे तो मैकैविटी कभी होता ही नहीं था. ओके, ये देखो, दिस इज हाउ दिस कैट इज फ्लाइंग. भाई मेरी कैट तो ऐसे फ्लाई नहीं करती थी कभी. उसने मैंने उसको ये भी नहीं देखा कि सपनों में रात को ऐसे फ्लाई कर रहे हैं. नो, इट वॉजन द केस विद माय कैट. ओके, माय कैट्स वर वेरी इनोसेंट. आप अपने कैट्स बता दो कैसे थे. नहीं, सच सच्चाई का राज बता देना बिल्कुल, आज हो ही जाए, ठीक है? चलो आगे चलते हैं. देखो, सच ब्यूटिफुल आइज दीज पीपल हैव, दीज फोक्स हैव. चलो आगे देखते हैं. थर्ड पैराग्राफ है, बहुत छोटा सा. यहाँ देखो, यू मे सीक हिम इन द बेसमेंट. तुम उसे ढूंढने जाओ, तलाश सकते हो बेसमेंट में जाओ. यू मे लुक अप इन द एयर, ऊपर ढूंढो आसमान में, कहीं तो दिख रहा होगा उड़ता हुआ. बट आई टेल यू वंस एंड वंस अगेन, मैं तुम्हें बता देता हूँ एक और फिर एक और बार, मैकैविटी इज नॉट देयर. ये जो थॉमस टेन्स एलियट है ना, ही इज वेरी स्टबर्न. ही इज यू नो सो परफेक्टली मेकिंग हिज पॉइंट क्लियर.
making his point across us that he is actually not anywhere. He is actually not there. If we happen to find him also, no, then nothing is going to happen. Nothing's going to change his philosophy, his ideas and his POVs on this mysterious cat won't ever change. That is what he wants to say, bacha. To yahan pe wo kehna chahte hain, tum use chahe basement mein dekho. बेसमेंट क्या होता है, नीचे देखो, चाहे आप उसे एयर में देखो, चाहे आप कहीं कहीं और देखो, बट मैकैविटी स्टिल नॉट देयर. अब मैं क्या बोलूँ, बेसमेंट जहाँ पे कार्स पार्क करने की जगह होती है वो होता है बेसमेंट. ठीक है, यहाँ लिख देते हैं नीचे. अ प्लेस अंडरग्राउंड where cars are parked. Cars को park करते हैं. Yes, करते हैं जी. चलें आगे. तो देखो भैया, Machiavelli जो है, चाहे तुम इसको basement में देख लो, चाहे तुम इसे आसमान में देख लो उड़ते हुए, भाई Machiavelli को आप ढूंढ नहीं सकते हो. यू कैन नॉट फाइंड Machiavelli एट एनी कॉस्ट. ओके, Machiavelli कैन बी फाउंड, कैन नॉट, कैन नेवर एवर बी फाउंड. ओके, गुड बॉयज, गुड गर्ल्स. चलो, इज देयर एनीथिंग विच यू वॉन्ट टू एड अपॉन और यू वॉन्ट टू कंक्लूड, डिसाइफर और कंकर सो फार? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी. शैल वी प्रोसीड? चलो जी, करते हैं अब हम. तो यहाँ पे हमने बात करी फिर Machiavelli द मिस्ट्री कैट जो है उसको नहीं, वो नहीं मिलना कहीं पे भी. ओके, कमिंग बैक टू द नेक्स्ट वन, नेक्स्ट पॉइंटर, नेक्स्ट पैराग्राफ. यहाँ पे बोला गया बेटा Machiavelli द मिस्ट्री कैट, जो Machiavelli एक ऐसा मिस्ट्री कैट है ना बच्चा, सॉरी, ओ माय गॉड, आई सेड सॉरी फॉर द थर्ड टाइम टुडे. ओके, फॉर माय क्वर्कीएस्ट जेस्चर्स दैट आई एम डूइंग. चलो आगे देखते हैं. Machiavelli इज जिंजर कैट, वो एक अदरक के जैसे कैट है. देखो इसका पूरा अपियरेंस बताए, ये अदरक की तरह दिख रही है, यहाँ से देखो कहीं पे भी, कहीं से भी फैल रही है, और यहाँ से कहीं से भी इसका जो है एकदम नेक इज थिन एज अ बैम्बू स्टिक एंड हिज एंटायर बॉडी इज स्प्रेडिंग आउट ऑफ एनीवेयर, आउट एनीवेयर दैट नो वन कैन प्रिडिक्ट ऑफ. ठीक है, नो वन कैन इवन थिंक ऑफ. तो यहाँ पे बोला बच्चा Machiavelli जो है वो एक जिंजर कैट है, वो एक अदरक के जैसी कैट है, बिल्ली है. ही इज वेरी टॉल एंड थिन, वो बहुत लंबी है और पतली है. ठीक है, यू वुड नो हिम इफ यू सॉ हिम, तुम्हें पता होगा अगर तुमने उसे देखा है. फॉर हिज आईज आर संकन इन, क्योंकि उसकी आईज जो है वो ढलती जा रही है, ढलती जा रही है, ढलती जा रही है. हिज ब्राउ इज डीपली लाइंड विद थॉट, हिज हेड इज हाईली डोम्ड. देखो उसका पूरा अपियरेंस बताया है. आई वुड highly dedicate this paragraph to Machiavelli's appearance. Okay, I would give it to Machiavelli's appearance. यहाँ पे बोला है उसके looks के बारे में, अदरक के जैसे cat है, बहुत लंबी और पतली सी एकदम. तुम्हें पता होगा, तुमने उसे पक्का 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 देखा होगा अगर तुम उसे मिले हो कभी, या फिर if you ever seen him. For his eyes are sunken in, उसकी eyes अंदर धंसी हुई है एकदम, ऐसे dark circles पड़े हुए हैं क्योंकि पूरी रात planning करता रहता होगा ना इसीलिए. ठीक है, his brow is deeply lined with thought, उसके जो फोरहेड है ना बेटा उस पर पूरी झुरियाँ पड़ी हुई है क्योंकि वो पूरा दिन सोचता रहता है. टेंग टेंग
ओके आई मे साउंड फनी एट द मोमेंट बट श्योर अगर आपको समझ में आ रहा है देन एवरी लाइक एनीथिंग फॉर यू. ओके हिज हेड इज हाईली डोम्ड. उसका जो हेड है ना वो पूरा गोल ऐसा है डोम की तरह. डोम क्या होता है, एक ऐसे शेप होती है गुबंद वाली जो शेप होती है ना ऐसे डोम्ड है. ठीक है समझ गए, यहाँ पे आपको आगे पता चलेगा. देखो अदरक के जैसे बताया पूरी बॉडी, ये बॉडी स्ट्रक्चर है मकैविटी कैट का. गॉट इट. तो यहाँ पे ये रहा बॉडी स्ट्रक्चर मकैविटी कैट का. फिर आगे बोला गया है कि वो टॉल है थिन है और तुमने पक्का उसे देखा होगा क्योंकि उसकी आंखें अंदर धंसी हुई है. संकन क्या है, डूबी हुई आंखें अंदर. ठीक है जी. उसकी ब्राउ पे डीप लाइंस हैं और ऐसे लग रहा है वो हाईली डोम्ड है. डोम क्या है, शेप है, राउंड शेप है. ओके आई होप थिंग्स आर क्लियर. नाउ सेकेंड पैराग्राफ में हमने राइमिंग स्कीम नहीं देखा था तो ध्यान से देख लो बच्चा, इसमें चेंज हो जाता है. यहाँ पे बोला है बेसमेंट. बेसमेंट है ए, एयर है बी, अगेन है सी, देयर है बी. ए बी सी बी है इसकी राइमिंग स्कीम. प्लीज नोट इट डाउन, जॉट इट डाउन केयरफुली. ओके चलो आगे चलो. तो यहाँ पे इसकी अपियरेंस देख ली आपने. इसकी राइमिंग स्कीम मुझे एक मिनट में बताओ. यू हैव अबाउट 30 seconds to think of it and then just let me know. अच्छा shape तो देख लो, लिखे रखो. I think the time's up. यस तो यहाँ देख लेते हैं. देखो टॉल एंड थिन, टॉल एंड थिन इन लगा हुआ है मतलब लास्ट में. इसको ए मान लेते हैं. लेट्स लेट दिस इक्वेशन इज बी ए, ए एक्स मानते हैं ना, वैसे हमने ए मान लिया. संकन इन, थिन और इन एक ही तो है, साउंड एक ही आ रही है, ए हो गया फिर से. फिर है हिज ब्राउ इज डीपली लाइंड विथ थॉट, हिज हेड इज हाईली डोम्ड. ये मैच नहीं कर रहा तो ए बी हो गया. अभी और भी है, देयर इज मोर टू इट जिसको हम आगे कंप्लीट करेंगे. अभी के लिए राइमिंग स्कीम ये नोट डाउन कर लो. ठीक है जॉट इट डाउन. चलो आगे चलते हैं. यहाँ पे आगे देखो और भी है इसका अपीयरेंस. देखो डोम्ड जैसा था यहाँ पे आ गया. हिज कोट इज डस्टी फ्रॉम नेग्लेक्ट, हिज विस्कर्स आर अनकोम्ब्ड. उसके जो बाल है ना वैसे लग रहे बिल्कुल कोम्ब नहीं किए हुए हैं. उसके जो पूरे बदन पे पूरे बॉडी पे बाल है और इसका जो कोट है ना वो डस्टी बहुत ही धूल से भरा लग रहा है. इट सीम्स एज इफ ही हैज नॉट चेंज्ड इन फॉरएवर, ही इज ऑलवेज फीलिंग वोन आउट. ओके ऐसा लग रहा है बिल्कुल. फ्रॉम निग्लेक्ट यानी कि उसने कभी ध्यान ही नहीं दिया, उसने कभी परवाह ही नहीं करी है. ओके सो दैट्स हाउ यू फील. अभी देखना अभी अपियरेंस बताए. इसके जो बाल है ना अनकोम्ब लग रहे हैं एंड ही बैडली नीड्स टू डू कोम्बिंग या फिर नीड्स टू हैव अ कोम्ब, नीड्स टू डू कोम्ब बेसिकली. So that's what his whiskers look like. Whiskers ये होता है बेटा, बाल होते हैं जो कि uncombed लग रहे हैं. फिर उसके बाद जो है वो आधा सोया हुआ लग रहा है. उसके जो movements है side, अब आगे देखो. He sways his head from side to side. वो ऐसे ऐसे पलटियाँ मारता रहता है और अपने head को झुंझलाता रहता है, हिलाता रहता है, फैलाता रहता है. With movements like a snake, सांप की तरह देखो ऐसे ऐसे रेंगता रहता है. He really moves and walks around much like a snake does. Okay, much like a snake basically. And when you think he's half asleep, अगर तुम्हें कभी भी लगे ना वो आधा सोया हुआ है and he hasn't properly slept, he's always wide awake because he never sleeps only. वो हमेशा जागता रहता है कि कोई मुझे पकड़ने तो नहीं आ गया, क्या मेरी ये कोई अगली प्लानिंग तो नहीं है. टेंग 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 टेंग. समझ गए पॉइंट. चलो ठीक है. यहाँ पे द पॉइंट बीइंग यहाँ पे बोला है जैसे कि जो उसका कोट है वो डस्टी है, धूल से भरा हुआ. सो आई होप यू आर वेल वर्स्ड ऑफ दीज वर्ड मीनिंग्स क्योंकि आपको ही पता होना चाहिए. डस्टी जो है बिल्कुल धूल से भरा हुआ है, नेग्लेक्ट में है क्योंकि ज़्यादा परवाह नहीं करी हुई है. ठीक है अनकेयर्ड इज नॉट अ वर्ड एज सच बट यस आई विल
थिंक ऑफ समथिंग एल्स मीन वाइल. हाँ, बहुत ही ज़्यादा अनटाइडी है, नॉट बिन केयर ऑफ लिख सकते हैं ना, ऐसा ही लिख सकते हैं, निगलेक्ट यानी कि नॉट बिन टेकन केयर ऑफ, या नॉट टेकन केयर ऑफ भी लिख सकते हैं. ध्यान ही नहीं रखा गया, तब रखा गया तभी जो विस्कर्स है उसके बाल जो है अनकोम्ब्ड हैं. अब वो सुए यानी कि बहता रहता है, बहती हवा सा था वो की तरह, अपने सर को हमेशा बहाता रहता है इधर उधर. ही मूव्स, ही स्विंग्स, झूला झूलाता रहता है अपने सर को साइड बाय साइड, स्नेक की तरह ऐसे ऐसे करके झूमता रहता है. और अगर आपको लगे वो आधा सोया हुआ है, देन ही इज ऑलवेज वाइड अवेक. ठीक है, नाउ अनकोम्ब्ड, सम बिजनेस वॉज लेफ्ट अनफिनिश्ड, है ना. यहाँ पे वेयर डिड वी लीव बचा, वेयर हैव वी लेफ्ट, हमने डोम तक छोड़ा था. तो यहाँ पे बोला गया था उसका सर जो लगता है आधे गुबंद जैसा लगता है, डोम गोल, और उसके विस्कर्स लगते हैं अनकोम्ब्ड. तो इसके जैसे ही मैच कर रहे हैं, ए ए बी बी आ गया यहाँ पे भी अगेन. ठीक है जी, आगे क्या होता है, उसकी जो मूवमेंट्स है लग रही है स्नेक की तरह है, बट वो है वाइड अवेक. स्नेक और अवेक सेम सेम लग रहा है, जो इनमें से कहीं से भी मैच नहीं कर रहा. सो ए ए बी बी सी सी वुड बी द राइमिंग स्कीम ऑफ दिस वेरी पैराग्राफ. ओके, डन, डस्टेड, सॉर्टेड. चलो जी आगे चलते हैं, लास्ट पैराग्राफ जल्दी से देख लो इसको. मैकैविटी, मैकैविटी, देयर इज नो वन लाइक मैकैविटी. यहाँ बोला गया है मैकैविटी, मैकैविटी, मैकैविटी की तरह कोई है ही नहीं. फॉर ही इज अ फाइंड इन फेलाइन शेप, अ मॉन्स्टर ऑफ डिप्रेविटी. यहाँ पे देखोगे आप, फाइंड होता है डेविल है वो, एक फेलाइन शेप का. फेलाइन क्या है, एकदम कैट की, कैट रूपी एक डेविल है वो, कैट की शेप का, कैट की फॉर्म का डेविल है. यानी कि जो डेविल इस धरती पर आए हैं वो कैट की फॉर्म में आए हैं, इस बार ये बोलना चाह रहे हैं. अ मॉन्स्टर ऑफ डिप्रेविटी, डिप्रेविटी क्या होता है, मॉरल करप्शन का मॉन्स्टर है वो एक. ओके, यू मे मीट हिम इन बाय, इन अ बाय स्ट्रीट, आप उसे कभी भी मार्केट में, स्क्वायर में देख सकते हो. यू मे इनकाउंटर विद हिम, यू मे सी हिम इन द स्क्वायर, आप उसे स्क्वायर में भी देख सकते हो, मार्केट में देख सकते हो. बाय स्ट्रीट क्या होता है, गलियां, तेरी मेरी गलियां नहीं है ये, उसी की जगह की गलियां. आप अपनी गलियों में कभी देख सकते हो यार, बिल्ली दिखती होंगी, काफी बिल्ले दिखते होंगे पक्का से. स्क्वायर मार्केट में देख सकते हो आप उसे यार. बट व्हेन अ क्राइम इज डिस्कवर्ड, लेकिन जब भी कोई टाइम क्राइम पाया जाता है, डिस्कवर, खोज किया जाता है, देन मैकैविटी इज नॉट देयर, मैकैविटी नहीं मिलेगा. ऑन दैट नोट दिस टॉपिक इज डन एंड डस्टेड, दिस टॉपिक इज फिनिश. समझ आया क्या कहना चाह रहे हैं हमारे थॉमस टर्न्स एलियट. ये कहते हैं कि मैकैविटी की तरह तो कोई नहीं है, वो एक कैट की फॉर्म में डेविल है, एक डिप्रेविटी मॉरल करप्शन का मॉन्स्टर है. तुम उसे स्ट्रीट में मिल सकते हो, तुम उसे मार्केट में भी मिलोगे, लेकिन जब कोई क्राइम मिलेगा ना, तुम सोचो कि हाँ हाँ होगा कोई बिल्ला, क्या हमें क्या पता इस चेहरे के पीछे कितने राज छुपे हैं, आई मीन हु नोज वॉट, है ना. सो दैट्स हाउ यू विल नेवर रेकग्नाइज हिम, यू विल नेवर बी एबल टू रेकग्नाइज हिम पर से. और जैसे कोई क्राइम डिस्कवर होता है तो मैकैविटी वहाँ होता ही नहीं. ठीक है, सो दैट्स प्रीटी मच अबाउट इट. देखो, दैट्स हाउ ही स्टेयर्स एट पीपल, ही इज ऑलवेज वाइड अवेक, बट ही सीम्स लाइक हाफ असलीप बिकॉज ऑफ द पैचेस दैट ही हैज ऑन हिज फॉरहेड एंड द विस्कर्स दैट ही possess on over his body. ठीक है, but this, he is such a mysterious cat, I must say. है ना बच्चा. चलो जी, अब जो है इसका summary time है, थोड़ी सी summary भी पढ़ेंगे हम, फिर question answers भी पढ़ेंगे, बहुत सारे type हैं. Summarize कर लेते हैं topic को, अभी तक हमने क्या पढ़ा है. Summary बच्चा आती है आपकी exam में 4 number की, 4 marks. करना क्या है, topic से clear होना है बस अपने को तो. ठीक है, so pay attention here. 4 number पॉकेट में आ रहे हैं, 1 number पोएट का नाम आ गया पॉकेट में, 5 number हमने इस टॉपिक से ले लिए हैं. सो पोम, व्हाट डज द पोम से बेसिकली, दिस पोम डिस्क्राइब्स द स्टोरी ऑफ अ मिस्ट्री कैट. ये जो स्टोरी है, ये पोम है, मिस्टीरियस कैट की स्टोरी है, जिसका नाम है मैकैविटी. मैकैविटी इज अ फिक्शनल कैरेक्टर, सो इट्स नॉट फॉर रियल. ओके, इफ़ यू आस्क मी मैम इज दिस फॉर रियल, हु कैन डिफाई ग्रेविटी मैम, हु कैन यू नो लेविटेट लाइक दैट, हु डज दैट, नो वन. Who lets a fakir stare at him? No one. None can do that. Okay? So that's why it is known as fictional. It's not real. Okay? Reality based नहीं है. कोई reality show नहीं चल रहा. आजकल तो reality shows भी scripted होते हैं. तो हम इसकी क्या guarantee ले लें? ठीक है? So it's not for real.
कोई फिक्शनल कैरेक्टर है एंड डिपिक्ट्स द एक्शंस ऑफ द क्रूक्स. क्रूक्स यानी कि पागल लोगों के एक्शन क्रू वो कर रहे हैं, डिपिक्ट कर रहा है ये कि दैट्स हाउ अ मैड पर्सन सीम्स लाइक. ओके, अ मैड पर्सन, समझ गए जी. ही इज ऑल्सो नोन एज हिडन पॉ, छुपा हुआ पंजा बोलते हैं उसे. ही इज अ नोटोरियस क्रिमिनल, बड़ा ही शैतान, बड़ा ही नटखट है, क्रिमिनल है, जुर्मी है, मुजरिम है, स्पाई डिटेक्टिव है, एंड अ ट्रिक्स्टर, लोग को चकमा चकाता है, एंड ओपनली डिसओबेज द लॉज, एकदम खुलेआम बिल्कुल चोरों की तरह लॉज कानून को एक्सेप्ट ही नहीं करता. मैकैविटी इज अ मास्टर माइंड एंड लीव्स नो एविडेंस आफ्टर कमिटिंग द क्राइम. सो आफ्टर ही इज डन एंड डस्टेड विद एनी क्राइम, इन दैट वेरी क्राइम स्पॉट ही इज नॉट फाउंड. ओके, एंड ही इज सच अ मास्टर माइंड विद दैट, विद हिज यू नो ट्रिक्स एंड टैक्टिक्स. दस द स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस इज ऑल्सो हेल्पलेस. स्कॉटलैंड यार्ड की जो पुलिस है वो भी हेल्पलेस एकदम, वो भी कुछ नहीं कर सकती. द फ्लाइंग स्क्वाड हैज ऑल्सो नेवर सक्सीडेड इन कैचिंग हिम एज ही रन्स फास्टर दैन देम. ओके, जो फ्लाइंग स्क्वाड है वो भी कभी सक्सेसफुल नहीं हुई है, कभी एकदम एकदम ऐसे वो नहीं हुआ उनको. दे हैव नॉट वन ओवर दिस मिस्चीवियस एंड दिस मिस्टीरियस कैट. इसको पकड़ने में नाकामयाब रही है. ओके, और क्योंकि वो उससे पहले भाग जाता है उन सभी से. आगे बोला है, द पोइट सेज दैट मैकैविटी इज यूनिक, उसके जैसा कोई नहीं. ही नॉट ओनली ब्रेक्स द ह्यूमन लॉज बट ऑल्सो द लॉज ऑफ नेचर. वो ना कि सिर्फ ह्यूमन लॉज को ब्रेक करता है, वो नेचर के लॉ को भी डिफाई कर देता है. ही कैन फ्लोट इन एयर विदाउट एनी सपोर्ट, हवा में उड़ता है भाई बिल्कुल, तो फिक्शनली तो हुआ. एंड दस ब्रेक्स द ग्रेविटेशनल लॉ ऑफ नेचर, और जो है ग्रेविटेशनल लॉ जो है नेचर का उसको भी तोड़ देता है, उसको भी डिफाई कर देता है. It is said that the fakirs have some magical powers, but even they look at him in surprise. यानि कि वो भी बिल्कुल ऐसे pretense में देखने लग जाते हैं कि यार ये क्या हो रहा है. उनके पास, फकीरों के पास magical powers होती है ना, सिखा जाता है, but they are also astounded by his, you know, doings or wrong deeds. Thus, he has supernatural and magical powers. इसके पास कुछ तो powers हैं जो कि real नहीं है. Surprisingly, even when one rushes to the crime scene, मतलब जब भी कोई crime scene पर भी पहुंच जाए ना, they cannot find them. वो उसको पा ही नहीं सकते. They cannot ever catch him. He is not in the basement. वो basement में नहीं मिलेगा. That is under the earth, and nor is he in the air. वो air में भी नहीं मिलेगा. That is sky. ऊपर भी नहीं मिलेगा. कहीं पे भी ढूंढ लो. Thus, we can say that he outwits the world's टॉप इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज, यानी कि वो सबको मात दे देता है. स्कॉटलैंड की जो लंदन की यार्ड है ना, उनके हेडक्वार्टर से भी चाहे कोई फ्लाइंग स्क्वाड आ जाए, सबको चकमा दे देता है वो. ठीक है, तो यहाँ पे और एक चीज़ हम ऐड करेंगे बच्चा. यहाँ पे बोला है, मैकैविटी'स अपीयरेंस इज ऑल्सो वेरी स्पेशल, बहुत स्पेशल है उसका लुक. उसके बारे में बताएं, ही इज ईजिली रिकग्नाइजेबल, आराम से पहचान सकते हो, एज ही स्टॉल, लंबा है, एंड थिन लाइक जिंजर कैट, एकदम अदरक की तरह ऐसे अलग सा है. He has sunken eyes, दबी हुई घसी हुई आंखें हैं, and his brows have deep wrinkles, एकदम झुरियाँ पड़ी हुई है गहरी. His brows depict that he's in deep and continuous planning of criminal acts. उसकी जो brows है वो depict करती है यार, वो तो continuous acts मतलब criminal acts से भरा हुआ है. Also, he never combs his whiskers, कभी कंघी नहीं करता वो, and constantly neglects his skin, अपनी skin पर ध्यान नहीं देता कभी. यार कैसे ड्राई हो जाए, कुछ ऑयली हो जाए, कभी तो सेल्फ केयर करनी चाहिए ना, बट ही नेवर डज दैट. ओके, दस ही इज फुल ऑफ डस्ट, धूल से भरा हुआ एकदम, सिर्फ उसको चोरी करनी है, क्राइम करना है. ही इज हेड इज ऑल्सो हाईली डोम्ड, सर गोबंद की तरह गोल. वन कैन फाइंड हिम स्वेइंग हिज हेड फ्रॉम साइड टू साइड जस्ट लाइक अ स्नेक, ऐसे ऐसे हिला लो पता चल जाएगा सांप की तरह. वन मे फील दैट ही इज इन डीप स्लीप, सबको लगेगा गहरी नींद में सो रहा है, बट ही ऑलवेज ही विल ओनली बी डोजिंग, यानी कि जागा हुआ है बिल्कुल. दस ही इज अ प्रोफिशिएंट चीट स्पाई एंड अ ट्रिक्स्टर, सबको चकमा दिखा देने वाला, यानी कि कौन स्टार है वो बेसिकली. ठीक है, कौन करता है वो, चकमा देता है सबको. चलो जी, ऑन दैट नोट आई थिंक वी विल डिस्कस the question answers in the next session, but before ending up, I would love for you to
get yourselves well versed of some of the latest features on Unacademy. Bacha, Unacademy pe latest features hai ask a doubt, jisme aap unlimited doubts pooch sakte ho kisi bhi time pe. High quality video solutions mil sakte hain beta aapko. Aap question aayega kaise doubt puche, aapko kya karna hai, seedha doubt pe jao, doubt ki picture lo, uske baad us question ko click karo, crop karo, subject ke andar dal do, aaram se baith jao aur aapko video solution mil jayega, hai na. फिर आ जाती है बात बेटा कि कैसे, मतलब डाउट में पूछने के लिए हमें क्या क्या करना रहता है. हमें एक टाइम पे एक ही डाउट पूछना होता है, चाहे आप उसके बाद लाखों पूछ लो, बट एक टाइम पे एक ही डाउट पूछो. प्रिंटेड डाउट्स ही पूछने हैं आपको. सो डू नॉट इवन ट्राई हार्डर टू यू नो जॉट डाउन ऑल द डाउट्स एंड देन क्लिक अ पिक्चर ऑफ इट, बिकॉज हेलो, वी आर नो मोर इंटरेस्टेड इन वॉचिंग योर ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल हैंड राइटिंग. सो डोंट इवन डू दैट. ओके, another thing which I'd wanted to talk upon is Unacademy Combat Scholarship Test. 30 questions 45 minutes mein aate. Every weekend we conduct this test. So this weekend 8th of August, just be prepped with your test. The test commencement timing will be at 12 PM, so just be ready. 6th, 7th, 8th walo ke liye scholarship hai worth rupees 1 crore, okay? So you, all you need to do is just get yourselves an Android phone and then just get going, okay? उसके बाद Unacademy सब्सक्रिप्शन फीचर्स के बारे में भी बता देते हैं यार. लाइव क्लासेस घर बैठे बैठे, अनलिमिटेड सेशन, अनलिमिटेड कोर्सेज देख सकते हो. जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं, दे आर देयर अंडर द सिंगल प्लेटफॉर्म टू गाइड यू थ्रू, टू एनलाइटन द पाथ ऑफ योर सक्सेस. एंड यू नो आपका जो डाउट क्लियरिंग सेशन है वो भी आसान हो जाएगा. इसके अलावा बिसाइड्स दैट, मेंटोरशिप से लेके पूरे डेली डोज ऑफ मोटिवेशन, गाइडेंस, स्टडी मटेरियल, प्रैक्टिस टेस्ट, लाइव टेस्ट सीरीज और बैच कोर्सेज में डिवीजन, सब कुछ, एवरीथिंग विल बी थरली अवेलेबल टू यू, मेड अवेलेबल टू यू. बट ऑल यू नीड टू डू इज जस्ट गेट योर सेल्व्स एनरोल्ड. ऑफकोर्स देर इज एब्सोल्युटली नो प्रेशर फ्रॉम आर साइड. इफ यू वॉन्ट टू बी एबल, इफ यू वॉन्ट टू you know wanna gonna watch videos on YouTube for free, you can do it, okay? You are allowed, just feel free to do whatever you want. But if in case if you are already planning on for a purchase, agar aap coaching or tuitions ke already dhakke kha rahe ho, so you do not need to fret and fidget on it too much. Just enroll yourself for 6 months on a trial basis and then think of it. If you really like the plan, then you may upgrade it. And also using this single code, bacha, ye jo Nidhi01 code hai na, ye aapki life ko jinga lala bana dene wala hai agar aapne ye code laga dala to. Because it will straight up take you to our 10% off discount. Flat 10% off isme mil rela hai. Aur yaar try karo apni academics ko jitna fund kar sakte ho, uske baad to we will take care of everything, hai na. So your parents' pocket matters and as do your educator's wisdom, okay? So all of it matters, and to balance out this situation, you need to avail discounts in order to purchase on everything or anything, okay? अब Unacademy Iconic सब्सक्रिप्शन पे वन ऑन वन आपको जो है पूरी गाइडेंस मिलती है. Iconic के लिए भी यही सारे फीचर्स है. 6 मंथ से लेके 24 मंथ्स के स्ट्रेच पे जाते हैं पैक्स. Nidhi01 कोड लगा डालो, क्योंकि जो ऑफर है ना इस बार 25 जुलाई नहीं है, इस बार जो ऑफर है दैट विल बी 8th. That will be launched on 8th of August, okay? इसको अपडेट कर लेना. जितने भी आपको अगर फ्री ऑफर्स चाहिए CBSE सब्सक्रिप्शन के या फिर क्रिएटिव कॉर्नर के, उसके लिए आपको पहले 500 सब्सक्रिप्शंस में आना होगा. सो हरी अप ना इफ यू आर ऑलरेडी थिंकिंग. तो सो डोंट डिलेट, बेसिकली व्हाट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे. आज आपको पैक लेना है, कल लेना है, वन एंड द सेम थिंग. वाई वेस्ट एनी मोर मिनट in having to you know contemplate on that idea of purchasing on it, okay? So aapko kya karna hai, koi bhi subscriber ban sakta hai yaar Unacademy Plus ka, either you pay in parts or at zero cost EMI, it totally depends on you. So yeah, that's pretty much about it. I think we have successfully completed our Macavity the Mystery Cat. Kudos to you guys, and thank you so much for joining in the session. Thank you so much for listening it out thoroughly. Don't forget to download the Unacademy app, which is available absolutely for free and is available both on Play Store as well as Google Play as well as on App Store. Now, आप अगर आप इसको इंस्टॉल करोगे तो यही जो है विच विल ओनली गाइड यू थ्रू द होल प्रोसेस ऑफ आस्किंग अ डाउट एंड यू नो मेनी अदर एमिनिटीज़ यू विच यू मे बी आइंग ऑन.
सारे फीचर्स को फ्री में ट्राई करने के लिए निधि 01 कोड लगाना नहीं भूलना. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू द चैनल क्लास अपार्ट, एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट सेशन. बाय बाय.